अगर आप व्हाट्सएप का रिंगटोन और व्हाट्सएप का मैसेज टोन बदलना चाहते हैं तो सिंपली सा व्हाट्सएप में जाइए। व्हाट्सएप में जाने के बाद आप सिंपली सा थ्री डॉट पर क्लिक कीजिए साइड में। फिर आपको सबसे नीचे सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, सेटिंग पर क्लिक कीजिए। करने के बाद आपको सबसे दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे 3 नंबर पे नोटिफिकेशन, क्लिक कीजिए इस पर। फिर आपको यहाँ पर दिखाई देगा मैसेज, मैसेज पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। चेंज हम कर दिए चेंज। फिर आपको वो रिंगटोन बदलना है, जो फ़ोन आता है उसका रिंगटोन बदलना है, तो आपको यहाँ पर कॉल्स दिख रहा होगा, वहाँ पर रिंगटोन पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। मैंने कर दिया चेंज।